टॉप 5 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट एनिमल। फैक्ट नंबर 5, दुनिया की सबसे जहरीली मछली का नाम स्टोन फिश है। यह मकर रेखा के पास समुद्रों में पाई जाती है। फैक्ट नंबर 4, सबको लगता है कि सांड को लाल कलर दिखता है, जबकि ये बहुत बड़ा मिथ है। सांड कलर ब्लाइंड होते हैं, मतलब उन्हें कोई कलर नहीं दिखते। नंबर 3, जब कंगारू पैदा होता है तो इसका आकार सिर्फ 1 इंच के करीब होता है। फैक्ट नंबर 2, यॉर्कशायर टेरियर दुनिया का सबसे छोटा कुत्ता है। फैक्ट नंबर 1, ज्यादातर पेंगुइन पानी के अंदर 4 से 7 माइल्स पर आवर की स्पीड से तैरती हैं, लेकिन जेंटू एक सबसे फास्ट पेंगुइन जिसकी टॉप स्पीड 22 माइल्स पर आवर है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें।